यहाँ से ये क्लब कचौड़ी जाती है वहाँ काउंटर में बिकने के लिए। तो ये जो क्लब कचौड़ी है इसको यहाँ पे डबल फ्राई किया जाता है, 2 बार इसको फ्राई किया जाता है और उसके बाद करारा करके, खस्ता करके, कुरकुरा करके इसको जो बाहर है। ये तो कचौड़ी कम और पानी पूरी ज्यादा हमको दिख रहा है। करारा खरारा क्या होता है? कुछ नहीं है साला, पक्का पानी पूरी है, सूजी मिलाया है इसमें, बढ़िया से चेक करो। फिर काउंटर पे भेजा जाता है। तो क्लब कचौड़ी के साथ में सर्व की जाती है ये मसाले वाले आलू और बहुत ही चटपटे, करारे और टेस्टी आलू ये दिखने में लग रहे हैं। नाम सर ये भाई आलू है जो नॉर्मल ही होता है, उसमें चटपटे मसाले डाले जाते हैं और आलू कभी करकरे नहीं होते हैं भाई, नॉर्मल होते हैं, ठीक है।